ये वो दोनों मिर्ची जो बड़ा हो गया है, इनका हार्वेस्ट का समय आ गया है। अब करेंगे इसको हार्वेस्ट। ये डीएपी देने के बाद मैक्सिमम साइज का हो गया है। ये दोनों मिर्ची हमने हार्वेस्ट किया, इसको अपने टोकरी में रखेंगे। और हमने चौराई को भी हार्वेस्ट किया, इसको भी टोकरी में रख देंगे अपने। चौराई का बीज भी होता है, कुछ इस तरह का चौराई का बीज होता है, इसको भी रख देंगे अपने टोकरी में। फिर चलेंगे धनिया की ओर। धनिया को हार्वेस्ट करेंगे, उसके पत्ते धनिया को भी टोकरी में रखेंगे। ये है वो सब्जी जो मुझे आज अपने गार्डन से सर्वाइव हुआ है।